डॉक्टर साहब, खांसी हो रहा है बहुत। कोई अच्छा सा कफ सिरप दे दीजिए। ठीक है, अब खांसी हो रहा है, कफ सिरप ही देंगे तुम्हें, कोई तेजाब थोड़ी देंगे। ये लो, बहुत अच्छा कफ सिरप है। 2-2 चम्मच सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लेना है। डॉक्टर साहब, इस तरह तो घर की सारी चम्मच खत्म हो जाएगी। कोई बात नहीं, पड़ोसों से मांग लेना।